अस्सलाम वालेकुम। अभी जा रहे हैं मफलर लगवाने। अच्छा जी, तो ये पहुंच गए हैं हम मफलर वाले के पास। गाड़ी ऊपर लगा के मिलते हैं वापस ना। जो गाड़ी ऊपर लगा दी है, अब अपना इसकी ये डोल की जो है इसकी ये उतरेगी। ये काट रहा है भाई यहाँ से भी। ये उतर जब तक ये कटती है आप वीडियो देखें। अच्छा जी, तो अपना ये डोल की उतर गई है इसकी ना। तो ये अब पाइप की सेटिंग कर रहा है। पाइप की सेटिंग तकरीबन हो गई। तो अपना मफलर रख के देखेंगे इसके बाद। ये मफलर रख के अभी फिट नहीं किया है, इसको एडजस्ट करके देख रहे हैं कि कहाँ सेटिंग बनानी है इसकी, किस तरीके से बनानी है। सेटिंग वगैरह बना ली थी, अब मफलर फिट कर रहे हैं उसको वेल्ड करके। ये हो जाएगा अपना फिट। अच्छा जी, तो ये मफलर हो गया इसमें फिट। इसका साउंड कैसा है उसकी एक अलग से वीडियो बना के अपलोड करूँगा मैं। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देगा, चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर देगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।